Assalamu alaikum guys, welcome to another episode of Choti Car Bada Star with your beautiful host Sara Ajmal. Aaj jis shakhsiyat ko humne invite kiya hai, unka ishq zehn-e-naseeb hai, Pakistan ki shaan, haseenaon ki jaan, hamare besharam, very talented, very handsome, Zahid Ahmed. Hello Zahid Ahmed, how are you? I'm good, how are you? Good, alhamdulillah. Kya ho raha hai? Nothing much. There's this beautiful girl who has come to pick me up. And there's this handsome guy who's sitting right next to me. I don't know agar main ye show kar paungi, but main bahut nervous ho rahi hu. Koi baat nahi, you can stop, I'll drive. Really? Yeah. Okay, maybe hum ek segment mein change kar lete hain. Hai na? Sure. Yeah, we can do that. Great. Okay, Zahid, to hum log apna show start karte hain hamare pehle segment se, jiska naam hai First Gear ya Top. आपका पहला सवाल फर्स्ट गियर या टॉप का है कि एक बंदा सेल्स का यहाँ कैसे पहुंच गया? बिकॉज़ जो वो सेल कर रहा था उसका कमीशन नहीं मिल रहा था उसको. सो आई यूज्ड टू थिंक के आई एम वर्किंग इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड एंड यू नो यू स्टिल वर्क वेरी हार्ड, यू गेट टू वर्क ऑन टाइम, यू गिव इट योर एवरीथिंग. बट यू आर रियली नॉट वर्किंग फॉर योरसेल्फ, यू आर वर्किंग फॉर दिस बिग कंपनी एंड you know whether they make millions or billions, you are just going to get your salary. And the biggest problem was that in the corporate world I felt that no matter how good a worker you are, you're always just a title. You know, you're a training manager, and that title will stay there, but the person can easily be replaced. So that I had a problem with. I was like, no, I want something in which I know that the value I bring is unique and I cannot be replaced. Yeah. And so that's what convinced me to listen to my inner calling, which was always there. Yeah. Towards performing arts. Okay, yeah. Nice. Yeah. So Qaid-e-Azam itni badi personality ka character attempt karna, kahan se itni motivation mili aapko? Kahan se motivation mili? Well, I think Sara, when you know, anywhere in the world, when a person takes that step, takes that decision in their head ke maine actor banna hai ya performing artist banna hai. म्यूजिशंस आते हैं, डांसर्स आते हैं, एक्टर्स आते हैं, सो ये वो वाला काम है जिसमें आप जानते मानते हुए अपने आप को एग्जिबिट करने लगे. बिल्कुल. एग्जिबिशन है आपकी. एंड दैट मींस दैट यू आर प्रोन टू स्क्रूटनी फ्रॉम द पब्लिक. योर वर्क विल बी जज्ड एंड असेस्ड बाय पीपल एट लार्ज. नॉर्मल नौकरी में आप अपने बॉस के पास काम लेकर जाते हैं, तो इस नौकरी में आप लोगों के पास लेकर जाते हैं. देखो, जज करो, क्रिटिसाइज करो, इवैल्यूएट करो एंड फैसला करो. So, I think, and there's very few of us anywhere in the world at any given. I mean, main aapse aaj sawal karun ki aaj Pakistan mein kitne actors hain? What would be the rough number off the top of your head? I mean, you're talking about total. Just working present actors currently. Must be like, I don't know, 100. 150, 200 maybe. Maybe if you include all cities. हाँ, अगर आप बोल सकते हैं. So 200 actors हैं. 22 करोड़ आवाम. बिल्कुल. तो यानी ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने अंदर इतना ये बहादुर स्टेप लिया कि हमने काम वो करना है जिसकी वजह से हम कंटिन्यूसली पब्लिक आई में होंगे. बिल्कुल. हमारी क्रिटिसिज्म होगा, हमें सब कुछ होगा. सो व्हेन यू टेक दी स्टेप्स इंटरनली एंड यू डूइंग इट फॉर द राइट रीजन, यू डूइंग इट फॉर द लव ऑफ द आर्ट. सो एग्जैक्टली लाइक दैट व्हेन आई took the decision to put myself on stage and do all those plays. So then when you're offered something like Qaid-e-Azam, so the motivation is already there, you know, to perform. And then it's just the weight of the responsibility was immense playing Qaid. And that too, I had to play Qaid when he was in his 70s. Yeah. So it demanded me to lose weight like crazy. To create that Gujarati British accent, and then that look, you and know, then like the look was latex makeup on me every day, three hours in the makeup chair. Oh wow! Yeah, so. But I think see, ये बात ये prove करती है ना that you love your work. Absolutely. I mean, you. I think you give it your 110% जब आप किसी set पे जाते हैं stuff, absolutely. Right? Okay. Yeah, that's probably. ओके जाहिद, तो अब आप अपनी ऑडियंस को ये बताएं कि जाहिद अहमद को किस चीज पे सबसे ज्यादा गुस्सा आता है? खाना वक्त पे ना मिलने से. फिर तो हमारी बहुत दोस्ती होगी. हाँ, बिकॉज मेरा तो साइज से लग रहा ही होगा. मुझे अगर खाना ना मिले टाइम पे तो मैं तो गुस्सा हो जाती हूँ. No, I don't think in this century you can comment on anybody's size anymore.
But I love food and I love food on time and I love food piping hot. Piping hot, yes. If my food is not piping hot, then gussa. Me and the wife have a terrible time. Oh God, acha. Yeah. All right, guys, moving on. Hum chalte hain apne next segment pe, jiska naam hai reverse or forward. All right, Zahid. So आपका पहला सवाल ये है कि पास्ट के जाहिद ने ऐसा क्या सीखा जो फ्यूचर के जाहिद को बहुत काम आया? Let things go. You can't control everything, and you're not supposed to. And be easy on yourself. Okay, Zahid. So क्या वजह है कि पाकिस्तानी कंटेंट अभी तक खुलकर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स नहीं बना पा? वजह ये है कि बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स, फिल्म मेकर्स, स्टोरी टेलर्स जो पहले टेलीविजन इंडस्ट्री को कंट्रीब्यूट करते थे अब वो नहीं कर पा रहे बिकॉज़ अ लॉट ऑफ टीवी चैनल्स आर वर्किंग विद अ सेलेक्ट फ्यू प्रोडक्शन हाउसेस एंड सो पीपल हु वांटेड टू जस्ट यू नो बी फिल्म मेकर्स एंड स्टोरी टेलर्स दे विल नाउ स्लोली स्टार्ट टू ओपन अप टू डिजिटल प्लेटफॉर्म्स और वो भी जो अब तीन चार आवाजें हम सुन रहे हैं कि प्लेटफॉर्म्स आ रहे हैं बिल्कुल जो भी पहला आके सेटल होगा दे आर ऑफरिंग गुड मनी एंड दे हैव गुड कलेक्शन ऑफ कंटेंट सो आई थिंक देन अ लॉट ऑफ पीपल हु हैड बैक्ड अवे फ्रॉम दिस बिजनेस विल कम अगेन Okay, yeah. cool. अच्छा जाहिद ये बताएं कि मसला है क्या? Is it content creator का कुछ है या produce करने वाले नहीं हैं? मतलब what is that? हम कहाँ lack कर रहे हैं basically? कहीं भी नहीं lack कर रहे हैं. हमारे पास सब कुछ है. हमारे पास सब कुछ है. लेकिन जब देखें हमारी इंडस्ट्री जो सबसे ज्यादा नुमाया है जो ज्यादा काम करती है वो टेलीविजन इंडस्ट्री है बिल्कुल ठीक है yeah. अब इसके पेरिफेरल इंडस्ट्री जो हमारी फिल्म होनी चाहिए थी या थिएटर होना चाहिए था वो एक सैडली एग्जिस्ट नहीं करती हाँ. फिल्म थोड़ी रिवाइव कर रही है बट बिकॉज टीवी प्रोमिनेंट है तो सबको ये लगता है कि कॉन्टेंट जो है वो जिस तरह का टीवी पे बन रहा है हम उसी तरह के बनाने के काबिल हैं ये बात नहीं है टीवी की रिक्वायरमेंट्स हैं कुछ देखिए टीवी एक एडवर्टाइजमेंट स्पेस है हम सबको समझना चाहिए बहुत सैड बात है लेकिन अनफॉर्चुनेटली एट द एंड ऑफ द डे इट्स ऑल बिजनेस सो टीवी चैनल्स के ऊपर एड्स चलते हैं वो एडवर्टाइजर ने जो अपना एड चलाना है उसकी टारगेट मार्केट वो डिफाइन करता है कि उसने अपना प्रोडक्ट बेचना है उसकी प्रोडक्ट मार्केट जो उसकी टारगेट मार्केट जो है वो इट्स अ मिडिल एज्ड वुमन एंड दैट्स व्हाई जो स्टोरीज बनती हैं वो इस तरह की बनती हैं कि जो उनसे रिलेट कर पाए वो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि हमारे पास दिमाग नहीं है लिखने वाले डायरेक्ट करने वाले सो आप सबके पास दुआ की जरूरत है कि सिनेमा या तो रिवाइव कर जाए या ये डिजिटल वाला जमाना आ जाए देन यू विल गेट टू सी ऑल द लवली वर्क दैट वी वांट टू डू डेफिनेटली इंशाल्लाह इंशाल्लाह ऑलराइट गाइस तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे जाहिद अब हम आपके साथ एक छोटी सी गेम खेलेंगे जिसका नाम है यस और नो Alright, क्या आप तैयार हैं? घास अच्छा क्या आप तैयार हैं घास भरने का? अच्छा आपका पहला सवाल है पानी पिया है? सुबह ही पिया okay. क्या आप हफीज हैं? मैं तो जाहिद हूँ मेकअप तो करते नहीं है मेकअप का शौक बहुत है अच्छा खाना खा लिया खाना खाऊंगा अच्छा क्या चीज अच्छी नहीं लगती And I can't repeat what you said. नहीं, आप repeat नहीं कर सकते। क्या चीज़ अच्छी नहीं लगती? मुझे तमाम तर चीजों का शौक है। Okay. कभी प्यार हुआ? कोई एक बार हुआ हो। कभी दिल टूटा? कोई एक बार टूटा हो। इस वक्त दुखी तो नहीं हो ना? मुझे इस वक्त बहुत मजा आ रहा है। Oh wow! मस्ती के लिए तैयार है? मैं मस्ती के लिए पैदा हुआ। Alright guys, this was fun. Zahid Ahmed ne actually mistakes nahi ki guys, and this was amazing. Alright guys, isi tarah hum chalte hain apne next segment pe jiska naam hai Rapid Fire Round. Ab hum start karte hain apna Rapid Fire Round with Zahid. Alright. So Zahid, in Rapid Fire, main aapko shuru mein 5 male options dungi. Aapne unko rank karna hai. Okay. Who's a better performer in your eyes? Oh God, this is going to be a controversial segment. I know, but you know what? It'll be fun. Okay. No worry. You're Zahid Ahmed, you can rank. I think. Okay. All right, so your first options are Imran Ashraf, Sami Khan, Afan Waheed. Oh God. Bilal Ashraf. Oh my Lord. And Bilal Abbas. What do I do with them? So you just have to rank them, how they perform. Okay. All of these will combine and kill me, you know. No, they won't. I think performers mein, I'd rank
इमरान अशरफ एट फर्स्ट, बिलाल अब्बास सेकंड, समी खान ऑन थर्ड, अफान वहीद ऑन फोर्थ, एंड बिलाल अशरफ हु हैज द बेस्ट एब्स एंड विल इजीली किक माय एस एट लास्ट. Bilal, you're number one for me. Okay. Wow. So you're going to be there, aren't you? All right. अब हम चलते हैं फीमेल की तरफ, right? So females की तरफ हैं हिना अल्ताफ, सोनिया हुसैन, इकरा अजीज, यमुना जैदी एंड सबा कमर. Oh my God. Yes. This is a disclaimer. I've been given a lot of money for this show, so. All opinions expressed in this show are under the force of greed. okay. Can I have more than one people on number one? No. Oh God. This show was a lot of fun till now. So Sabo Kama. Yes. Sonia Hussain. Yumna Zaidi. And who the rest? Ikra Aziz and Hina. Fourth pe Ikra and then fifth pe Hina. All right, let's go on to the directors now. Oh my All God, right. Let's go home. So, Farooq Rind, Ehsan Talish, Sayyid Wajahat Hussain, Barkat Siddiqui and Sarmad Khusant. Okay, so because I worked a lot with Dada and we've had some hits together, Besharam, Jignu and Ishq Zai Naseeb are all Bilkul. Farooq Rind. We call him Dada. Yes. So Dada number one. Number two would have to be Ehsan Talish. I haven't worked with him, but he's done some fabulous stuff. Third, you said, what were my options? Sayyid Wajahat, yes. And there was Sarmad Khusant. Sarmad, oh my God. Yes, Sarmad. I'm sorry, I'm going to have to shift Sarmad to number two on my list. Mm-hmm. And that too, only because I've done one play with him, which was Mor Mehal and was a giant play. And so I can't judge Sarmad accurately on that. Yeah. So he's on number two. Number three, Ehsan Talish. Number four, I've heard great things about Sayyid Wajahat Hussain. Yeah. And I want to work with him. Okay. Number five, Barkat Siddiqui. Mm-hmm. For no reason at all. Wow. All right. Your most favorite character? Sameer and Samira. Yeah? Yeah. All right. Yeah. Okay. Your favorite actor in Pakistan? My favorite actor, Numan Ijaz. Numan Ijaz. Oh wow. And your females then? Okay, I'm gonna name all the females that I absolutely love. Oh wow. Samia Mumtaz. So you're quite a lover. We have a lot of great performers. मतलब हमने एक सवाल किया, बट जायद को लिस्ट दे दिया. Hopeless romantic. ठीक है, दे सबके नाम ले. Samia Mumtaz is absolutely incredible. I've had a lot of fun with Adhika Odoji as well. She's also brilliant. Yeah, she I've is. I've always wanted to work with Mareena Khan ji and I've never had the opportunity. Jawani unki nikal gayi, main jawan ho gaya, main budha hone wala hu. But I still want to work with her. Okay. And then favorites mein actual performers Saba. Definitely. Sonia. Sajjal. Yumna. I even like Ushna Shah a lot. Ushna is amazing. I haven't worked with Ushna. Yeah, Ushna is amazing. I would have liked to work with her. All right, guys, मुझे बहुत मजा आ रहा है जाहिद अहमद के साथ. इसी तरह हमारी गुफ्तगू चलती रहेगी और अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट गेम पे. छोटी सी गेम है. Yay! It's called the tongue twister. Okay, जाहिद, ready? Yeah. Exercise कर ली? Twisting my tongue. Okay, जाहिद, पहली लाइन है, give papa a cup of proper coffee in a copper coffee cup. Give papa a cup of proper coffee in a copper coffee cup. Yes. Ab ye tez tez paanch dafa bol. Give papa a proper cup of coffee in a copper coffee cup. Give papa proper Give papa a proper cup of coffee in a copper coffee cup. Okay. Give papa a proper coffee cup in a copper coffee cup. Okay, sure. I'll give Papa a Because Papa is standing there and Papa's losing his mind. Where's my cover? Okay. Papa, I couldn't find the proper coffee cup. Coffee cup. Okay. Bakra chara pahar pe. Tum to bol lo pehle. Sorry guys. Bakra chara pahar pe. Chara pahar pe bakra. What? बकरा चढ़ा पहाड़ पे, पहाड़ पे चढ़ा बकरा. हाँ नहीं, बकरा चढ़ा पहाड़ पे, चढ़ा पहाड़ पे बकरा. बकरा चढ़ा पहाड़ पे, चढ़ा पहाड़ पे बकरा. हाँ. बकरा चढ़ा पहाड़ पे, पहाड़ पे चढ़ा बकरा.
बकरा चढ़ा पहाड़ पे चढ़ा बकरा चढ़ा पहाड़ पे चढ़ा बकरा। पूरा गलत बोला है, बकरा चढ़ा पहाड़ पे, चढ़ा पहाड़ पे बकरा। अरे तो चढ़ गया ना वो चढ़ा या पहाड़ मतलब। ओके फाइन, इतना दे दो। आई डिड से बकरा दो बस। बकरा बकरा ओके। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में गोली मारो। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। अल्लाह अच्छा, ये तो उल्टा हो गया, यानी तो लड़के के इंतजार में डंडा मारे। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। यस। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। खिड़की पे खड़ी लड़की हाथ में लेके लकड़ी। वाओ फैंटास्टिक मैन। वाओ गाइस, दिस वाज अमेजिंग। कूल एंड यूज़लेस एबिलिटी टू हैव। आपने इतनी एक्सरसाइज की थी ना टंग की, आई थिंक यू हैव गॉन इट। गाइस ये प्लीज ये सब करें घर में बैठे बैठे, जाहिर जैसी आवाज हो जाएगी स्पेशली बॉयज की। Alright guys, this was a lot of fun. Thank you so much Zahid for playing Tongue Twister with us. Let's move on to our next segment. तो आपने ये करना है Zahid कि आप किसी भी अपने co-star को मतलब आप you know किसी को भी फोन करें and आपकी सिचुएशन कुछ ऐसी होगी कि आप उनको बोलें कि यार मैंने सुना तुम सेट पे मेरे बारे में बकवास कर रहे हो मेरे पीठ पीछे, मतलब ये क्या बदतमीजी है, और पड्डा करने की कोशिश करें। इसमें आपकी एक्टिंग स्किल्स हम देखेंगे और हम लोग को वो कॉल रिकॉर्ड पे लेनी है क्योंकि हमने देखना उनका रिएक्शन क्या होगा। आप लोग इंडस्ट्री बंद कराना चाहते हैं क्या? पहले रैंक करवा दिया सबको, आप फोन करके तंग करो। ठीक है, तो आप किसी भी को, जरूरी नहीं है कि बॉय हो या आप किसी गर्ल को कर लें, जो भी कर लें। बॉय हुआ तो वो हमारी जो कन्वर्सेशन होगी वो एयर करने के लायक नहीं होगी। नहीं, वो तो हम एडिट कर देंगे, उसका कोई मसला नहीं है, बट आई थिंक किसी गर्ल को करने ज्यादा मजा। यानी क्या है, यू नो आई थॉट हम दोस्त थे और ये फुल सिचुएशन क्रिएट कर दें और हम उनको भी रेड में बता देंगे कि हम मजाक। आई हैव द परफेक्ट पर्सन इन माइंड फॉर दिस। ओके, मैं यमुना को कॉल करता हूं। ठीक है, क्योंकि वो इतनी स्वीट है और हमारी इतनी दोस्ती है कि अगर उसने ऐसी कोई बात सुनी तो या तो वो रो पड़ेगी या वो कसमें उठाएगी। और आपने बिल्कुल उठाएगी वो। ठीक है, और आपने बिल्कुल अपने सीरियस जोन में कितना तड़पा के उसको फिर बताना है। जब तक मैं एकदम से चीखूंगी हेलो यमुना दादी आप एक शो पे हैं, वेलकम टू छोटी कार बरसता। ओ माय गॉड, हेलो। ठीक है, लेट्स होप शी आंसर्स। एंड इसको आप स्पीकर पे, मैंने स्पीकर पे कर दिया है। फोन ना उठाए तो मैं Powered off. She's probably जहाज में होगी तैयार। तो सोनिया को कर सकते हैं अगर वो माशाल्लाह से उठ गई हैं, उनके टाइमिंग जो है ना वो थोड़े से ऑफ है। हाँ, औकात जो है ना उनके। इससे मुझे याद आया कि मीरा का जोक था, मीरा ने कहा किसी को व्हाट आर योर टाइमिंग्स, हाँ औकात क्या है तुम्हारी। हाय सोनिया, क्या हाल चाल है जान? यार मैं हूँ तो ठीक, लेकिन मैं थोड़ा सा परेशान हूँ। क्योंकि मुझे पता लगा है कि तुमने बड़ी कोई अजीबोगरीब बातें की हैं यार मेरे बारे में। किससे? हाँ, ये जो हम प्रोजेक्ट अभी करना जा रहे हैं ओवैस से। हाँ यार, मेरी कल ओवैस खान से मीटिंग हुई है, उन्होंने मुझे कहा है कि सोनिया वॉज मतलब थोड़ा काफी अप्रेहेंसिव हो रही थी कि यार जाहिद के साथ देख लें वो पत्नी ज्यादा फ्री। मैंने तो रेकमेंड किया है। नहीं तो नहीं, ये बोला क्या उसने, बताओ। नहीं मतलब उसने ये बोला है कि यार बहुत रूड है, एरोगेंट है, बहुत प्राउड है, और देख लें मतलब हाँ मतलब देख लें कि आप पास। और ये मुझे प्रोड्यूसर्स ने बोला है एक्चुअली। नहीं मैं मजाक क्यों करूँ, मैं तुम्हारा मजाक है इसका। तो मतलब उन्होंने मुझे बाकायदा ये कहा है कि आप हम आपसे बातें शेयर करें, प्लीज जाहिद को पता मत लगने देना। बट मैंने इश्क से नसीब किया उसके साथ, मैंने बरकत वाला प्रोजेक्ट किया और वो बहुत तंग करता है और वो बस बहुत अजीब आदमी है, बिल्कुल उसके बातों में ना जाइएगा, कोई स्वीट स्वीट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। वो यार सोनिया व्हाट द हेल यार, मतलब यू वर द लास्ट पर्सन इन द इंडस्ट्री जिस पे मैं एक्सपेक्ट करता ये ऐसा कुछ हो। तुम कोई एप्पल फूल बना रहे हो? Hello Sonia, you are on Choti Kaar Bada Star. This is prank a friend, so he pranked you right now. What?
यार सॉरी सॉरी यार सॉरी सॉरी कॉन्फ्रेंस नहीं हो तुम स्पीच हम इंतजार कर रहे थे कि गाली आए अभी नहीं सॉरी यार थैंक यू सोनिया थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ आवर सेगमेंट ओके नहीं आप एम्बैरेस नहीं है बिकॉज आपको भी मैं शो पे लेके आऊंगी और फिर आपको भी एक मौका मिलेगा किसी को उल्लू बनाने का आई लव यू टू आई लव यू बाय बाय लानत वो दे चुकी है और ये सेगमेंट हमारा खत्म हो चुका है और राइट गाइज अब हम चलते हैं अपने ऑलमोस्ट आखिरी सेगमेंट पे मैं सैड हो रही हूँ बिकॉज आई घर जा रहे हैं क्यों ना हम इनसे शायरी सुन लें ठीक है ओके हम जाहिद से शायरी सुन लें ठीक है मैं शायरी वो सुनाता हूँ जो लोगों को जो लोग मेरे से मुंसलिक कर सकते हैं Because there was this one player of mine, uska naam hai Zara Yaad Kar, and a lot of people absolutely loved the play. Aur uske end pe ek nazm thi, which is so famous that I was able to pull the whole thing off of Google right now. Oh wow! yeah. Wow. So ye uska OST ka bhi part tha aur meri awaaz mein isme shayari padi gayi thi. So wo aapke liye pesh karte hain. Yes. Zara Yaad Kar mere hamnafas, mera dil jo tum pe nisaar tha. वो डरा डरा सा जो प्यार था तेरे शोक कदमों की धूल थी मेरा दिल भी बेकरार था जरा याद कर मेरा गम तो है गमे मुब्तला मैं जिया मगर मैं जिया नहीं तेरा गम है तेरी नदामतें तू जिया मगर तू मरा नहीं तुझे उम्र भर की सजा मिली तेरा जुर्म जुर्मे फरार था तेरा दिल भी बेकरार था जरा याद कर वो घुटी घुटी सी नवाए दिल मेरी आह दर्द का साज थी जो पढ़ी थी अश्कों ने टूट के किसी बेखुदा की नमाज थी जिसे रो दिया जरा जरा मेरे बेबसी का फशार था तेरा दिल भी बेकरार था जरा याद कर मेरे हमनफर